खांसी को अलविदा अब 2 डोज में। दोस्तों आजकल मौसम चेंज की वजह से खांसी बहुत बढ़ रही है बच्चों में और बड़ों में। तो इसमें तुलसी, कंटकारी, वसा, रसना, पीपली, कांचनारा और भी बहुत सारी हर्ब्स का कॉम्बिनेशन है। ये हर्बल कप सिरप है, आप देख सकते हैं इसकी पैकिंग। ये 10 ml बड़ों को देनी है। अगर आपके कफ आ रहा है तो 1 कप पानी और 1 ढक्कन इसका मिला के बड़ों को दीजिए, और बच्चों को है तो 5 ml सुबह, 5 ml शाम को। आयुर्वेदिक है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। एक बार इसको यूज करके देखिए, बहुत बढ़िया है। रेट भी काफी इकोनॉमिक है, ओनली 90 रुपीज MRP है 100 ml की। ये देखिए अपेक्स कंपनी का है, शुगर फ्री है, शुगर वाले पेशेंट को भी दे